ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਮੈਥ ਵਿਦ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਤੇ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ MCQ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਥਿਊਰੀ ਲੈਕਚਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਤੇ, ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ MCQ ਸੀਰੀਜ਼ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਫੋਰੈਸਟ ਗਾਰਡ, ਵੀਡੀਓ ਕਲਰਕ, ਐਕਸਾਈਜ਼ ਅਤੇ ਟੈਕਸ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਅਤੇ ਸਰਵੇਅਰ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਭ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ GK ਦਾ ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਆ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼। ਤੁਸੀਂ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਵੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਆ ਜੋ ਸੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀਡੀਓ ਫੋਰੈਸਟ ਗਾਰਡ ਅਤੇ ਕਲਰਕ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਸਿਲੇਬਸ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਫਸਟ ਟੋਪਿਕ ਹੀ ਆ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ GK ਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਆਰਟੀਕਲ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਨਵੇਂ ਲਾਅ ਐਡ ਹੋਏ ਆ, ਜਾਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਇੰਡੀਅਨ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੋ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ, ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਪਿਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਕਵਰ ਕਰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 1, ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਣ ਵਾਲੀ ਖਰੜਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਸਭਾਪਤੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਸਿਕ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਲੋਅ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਤਿਆਰੀ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਜ ਬਿਲਕੁਲ ਲੋਅ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਜੋ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਰਟੀਕਲਸ ਐਡ ਹੋਏ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਛ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ ਵਾ ਇੰਡੀਅਨ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਇਸ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਕਮੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜੋ ਐਕਸਟਰਾ ਫੈਕਟ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਦੱਸਿਆ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਬੋਰਿੰਗ ਲੱਗਦੀ ਆ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਆ ਕੋਈ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜੋ ਇਹ ਲੈਕਚਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ MCQ ਕਰਨਵਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸੀ ਜਾਵੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਥਿਊਰੀ ਲੈਕਚਰ ਆ ਜੋ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਬਣਾ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡਿਟੇਲ ਵਿੱਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਪਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇਖੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹ ਵੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਟੇਲ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਲੋੜ ਪਵੇਗੀ ਲੋੜ ਅਨੁਸਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਦੱਸਾਂਗੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਲੋੜ ਪਵੇਗੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਹੀ ਮੈਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਲੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਅ ਲੈਵਲ ਟੂ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੱਕ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨਾਲ ਦੱਸਣ ਦੀ ਲੋੜ ਵੀ ਨਾ ਪਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੂਰੀ, ਤਾਂ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਣ ਵਾਲੀ ਖਰੜਾ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਸਭਾਪਤੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਣ ਵਾਲੀ ਖਰੜਾ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਸਭਾਪਤੀ ਸੀ ਡਾਕਟਰ BR ਅੰਬੇਡਕਰ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ? ਡਾਕਟਰ BR ਅੰਬੇਡਕਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ BR ਅੰਬੇਡਕਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹੜੇ ਅਹੁਦੇ 'ਤੇ ਸੀ? ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੋਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਕਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਜਨਕ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੋਵੇਗਾ ਡਾਕਟਰ BR ਅੰਬੇਡਕਰ। ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਚੁੱਕਿਆ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕੌਣ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਾ, ਇਹ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਸ਼ਨ ਯੋਜਨਾ ਦੇ ਤਹਿਤ ਗਠਿਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਸ਼ਨ ਯੋਜਨਾ ਬਣੀ ਸੀ 1946 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਗਠਿਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੈਠਕ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ, ਉਹ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀ ਸਭਾ ਦੀ, ਤਾਂ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਉਹ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਸੀ? 1946 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਸੀ? 9 ਦਸੰਬਰ 1946 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ। ਦੂਜੀ ਬੈਠਕ 11 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਹੋਈ ਸੀ 1946 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਦੇ ਅਸਥਾਈ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸੀਗੇ ਡਾਕਟਰ ਸਚੀਦਾਨੰਦ ਸਿਨਹਾ। ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਬੈਠਕ ਦੇ ਅਸਥਾਈ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੌਣ ਸਨ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਨ ਡਾਕਟਰ ਸਚੀਦਾਨੰਦ ਸਿਨਹਾ। ਤੇ ਪੱਕੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕੌਣ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਣੇ ਸੀ? ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕੌਣ ਸਨ? ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਓਗੇ ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਦਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ। ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ BS ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ। ਇਹ ਸਥਾਈ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਣੇ ਸੀਗੇ
संविधान सभा दे डॉक्टर रजिंदर प्रसाद कदों बने सी 11 दिसंबर 1946 नूं। पहली बैठक दे चेयरमैन बने सी, दूजी बैठक हुई सी 11 दिसंबर 1946 नूं। उस टाइम स्थाई रूप दे विच प्रधान बना दित्ते गए सी डॉक्टर रजिंदर प्रसाद। पहली बैठक हुई सी 9 दिसंबर नूं। उस समय 9 दिसंबर 1946 दे विच अस्थाई चेयरमैन सीगे डॉक्टर सचिदानंद सिन्हा। ये तुसीं याद रखना, इंपोर्टेंट है तुहाडे लई। नैक्सट क्वेश्चन असीं करदे हां जी, संविधान सभा का खरड़ा तैयार करने वाली कमेटी के मैंबर की गिनती किन्नी सी? हाँ जी, संविधान सभा का खरड़ा तैयार करने वाली कमेटी के मैंबर की गिनती सी 7। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, तुसी याद रखना, इंपोर्टेंट है तुहाडे लई। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन असीं करते हैं जी, भारत का संविधान कदों तैयार होया? हाँ जी, भारत का संविधान तैयार कदों होया? 26 नवंबर 1949 नूं। कदों तैयार होया? 26 नवंबर 1949 नूं। ऑप्शन नंबर बी इज़ द राइट आंसर। ते लागू कदों होया ये तुसी कमेंट बॉक्स दे विच लिखोगे। नैक्सट क्वेश्चन, भारतीय संविधान नूं तैयार करन विच किन्ना समा लग्या? हाँ जी, भारतीय संविधान नूं तैयार करन दे विच कुल किन्ना समा लग्या? 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे आ। ठीक है, देखो जिथों क्वेश्चन मैं लिया वा उस दे विच ये ऑप्शन नहीं सी 18 वाली, उस दे विच 8 वाली ऑप्शन सी, तो तुसी यही लगाओगे 2 साल 11 महीने। तो तुहानू पक्का कन्फर्म है ना, 2 साल 11 महीने ते 18 दिन वैसे तो लगे सीगे, साढ़े तो 18 दिन ही मनिया जाता वा। ठीक है, आप 18 दिन ही मानते हैं, पर कई बुक्स के 8 दिन भी मिल सकता, ये तुसी याद रखना। मैं तो इसलिए 8 दिसिया वा ता जो तुहानू पता लग सके। तुसी ऑप्शन विच हो सकता एक तो इत्थे 18 होवे, 18 दिन देख के ऑप्शन ना लगा देना, इस करके दसन दे लई मैं ऐड किया 8 दिन ही। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो जेकर तुहानू क्वेश्चन इस तरह आउंदा वा कि भारत के संविधान नूं तैयार करन विच लगभग किन्ना समा लग्या सी, ते ऑप्शन दे विच ए होवे कि 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल, तो लगभग 3 साल का समा लग्या उस टाइम, तुसी 3 साल ऑप्शन टिक करोगे। ऑप्शन का थोड़ा ध्यान रख के करना। ठीक है, तो इसनों बनाने खर्चा किन्ना आया सी खरड़ा तैयार करन दे विच? 6.4 करोड़ का खर्चा आया सी। ठीक है, तो भारतीय संविधान 26 नवंबर 1949 ईस्वी नूं बन के तैयार होया सी, ये तुसी याद रखना। नैक्सट क्वेश्चन, इन्हों विचों किस नूं भारतीय संविधान का निर्माता आख्या जाता है? हाँ जी, मैं ऑलरेडी तुहानूं दस चुकी हाँ, निर्माता पितामा जां जनक डॉक्टर बी आर अंबेडकर नूं कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, भारतीय संविधान किस तारीख तो लागू होया सी? हाँ जी, भारतीय संविधान लागू कदों होया सी? 26 नवंबर 1950 नूं। ऑप्शन नंबर डी इज़ द राइट आंसर। कदों होया सी? 26 नवंबर 1950 नूं, ये तुसी याद रखना। नैक्सट क्वेश्चन असीं करदे हां जी, डॉक्टर रजिंदर प्रसाद ने पहले राष्ट्रपति वजों अपना अहुदा कदों संभालिया? हाँ जी, डॉक्टर रजिंदर प्रसाद जिहड़े कि भारत के पहले राष्ट्रपति सी, उन्होंने अपना अहुदा 1950 दे विच संभालिया सी। ऑप्शन नंबर बी इज़ द राइट आंसर। असीं करदे हां जी, भारतीय संविधान की प्रस्तावना विच किन्नी वार शोध की गई? हाँ जी, भारतीय संविधान की प्रस्तावना दे विच एक वार शोध की गई है। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर, ये तुसी याद रखना। तो भारतीय संविधान की कुंजी किसनों कहा जाता है? प्रस्तावना ही कहा जाता है। ठीक है, ये भी तुसी याद रखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तुहाडे लई प्रस्तावना नाल रिलेटिड जो क्वेश्चन आ। इस वेले किन्नियां अनुसूचियां हन? तो 12। भारतीय संविधान दे वेले विच इस वेले वर्तमान समय दे विच 12 अनुसूचियां ने। ऑप्शन नंबर डी इज़ द राइट आंसर। पर जदों संविधान बन के तैयार होया सी उदों किन्नियां सीगियां? उस टाइम 8 अनुसूचियां सीगियां भारतीय संविधान दे विच। तुहानू क्वेश्चन यह आ सकदा कि मूल संविधान विच भारतीय संविधान विच किन्नियां अनुसूचियां हन? मूल जिथे मूल आ गया ना, मूल का मतलब जदों संविधान बन के तैयार होया सी, तां बहुत सारे स्टूडेंट गलत आंसर लगा आउंदे आ, ते उहदे विच की आ 12 लगा आउंदे आ। तुहानू क्वेश्चन यह आ सकदा कि मूल संविधान विच, मूल संविधान का मतलब जदों संविधान बन के तैयार होया सी उस समय 8 सी, ते हुण किन्नियां ने? 12 ने। ठीक है, ते उस तों इलावा जदों संविधान बन के तैयार होया उस टाइम 22 भाग सी, ते हुण किन्ने आ? 25। नैक्सट क्वेश्चन, भारत का पहला मुख चोण दा कमिश्नर कौन सी? हाँ जी, भारत दे विच चोण कमिश्नर कौन सी पहले? जेड़े भी स्टूडेंट्स नूं पता कमेंट बॉक्स दे विच जरूर लिखो।
भारत के पहले चोन कमिश्नर सिगे सुकुमार सैन, ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। ते जेकर तुहानू क्वेश्चन इस तरह आ जाए कि चोन कमिशन की जानकारी भारतीय संविधान के केड़े भाग विच मिलती है, तो चोन कमिशन की जानकारी भारतीय संविधान के भाग 15 दे विच मिलती है। ठीक है, इस तों इलावा जेकर आर्टिकल पूछा जाए तो चोन कमिशन संबंधी तुहाडा आंसर होगा आर्टिकल 324 तो 329 तक चोन कमिशन नाल संबंधित आ। भाग 1 दे विच कीदी जानकारी मिलती है, देश की जानकारी मतलब राज अते केंद्र शासित प्रदेशां दी जानकारी। भाग 2 दे विच भारत की नागरिकता की जानकारी। भाग 4 दे विच राज दे नीति निर्देशकां दी जानकारी। ठीक है, तुसीं याद रखना इंपोर्टेंट आ। नैक्सट क्वेश्चन असी करते हैं जी। हाँ जी, असी इतने चोन कमिश्नर की गल की है। ठीक है, भारत का पहला मुख्य चोन कमिश्नर की गल की है जिहड़ा मैं तुहानूं दस चुकी हाँ, तो तुहानूं चोन कमिश्नर के नाल रिलेटिड क्वेश्चन ही आ सकता है, आया हुआ एग्जाम के विच, इसलिए दस रही हाँ। भारत में चोन कमिश्नर की स्थापना कदों की गई सी? भारत में चोन कमिश्नर की स्थापना 25 जनवरी 1951 के विच की गई सी। तो भारत में पहली बार चोणां होईयां कदों सी? 1951 तो 1952 के विच होईयां सी। ठीक है, ये तुसीं याद रखना चोन कमिश्नर के नाल रिलेटिड। तो भारत के मुख्य चोन कमिश्नर का कार्यकाल कितना होंदा वा? 6 साल का होंदा वा, जां 65 साल की उम्र तक हो सकता वा। ठीक है, तो मुख्य चोन कमिश्नर की सौं बारे कि भारतीय संविधान की अनुसूची में जानकारी मिलती है? अनुसूची 3 के विच जानकारी मिलती है मुख्य चोन कमिश्नर की सौं बारे। ठीक है, तुसीं याद रखना। हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन असीं करते हैं जी। राज्यसभा का पहला सभापति कौन सी? हाँ जी, राज्यसभा के पहले सभापति सी डॉक्टर एस राधा कृष्णन। ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। हुण असीं गल कर रहे हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा के नाल रिलेटिड तुहानूं क्वेश्चन आ सकता कि राज्यसभा का कार्यकाल किस तरह का हुंदा है? राज्यसभा का कार्यकाल स्थाई हुंदा है। ठीक है, राज्यसभा के मैंबरां का कार्यकाल कितना हुंदा वा? 6 साल का हुंदा वा। तो संसद के किहड़े सदन उच्चा सदन कहा जाता है? राज्यसभा के सदन उच्चा सदन कहा जाता, नीवा सदन लोकसभा के सदन नूं कहा जाता है, ये तुसीं याद रखना। ठीक है, हाँ जी, नैक्सट क्वेश्चन असीं करते हैं जी। इन्हां विचों किहड़ा राष्ट्रपति लोकसभा का स्पीकर भी रहा है? हाँ जी, हुण असीं गल कर रहे हैं लोकसभा के स्पीकर की, तो किहड़ा राष्ट्रपति है जिहड़ा लोकसभा का स्पीकर रहा वा? नीलम संजीवा रेड्डी। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। तो लोकसभा के मैंबर का कार्यकाल कितना हुंदा? 5 साल का हुंदा। तो संसद के लोकसभा के सदन नूं नीवा सदन कहा जाता है। ठीक है, ये तुसीं याद रखना। तो लोकसभा के स्पीकर की नियुक्ति कौन करता वा? लोकसभा के मैंबर करते आ। नैक्सट क्वेश्चन असीं करते हैं जी। भारतीय संसद दीयां 2 बैठकां विच वध तों वध किन्नी वित्त हो सकती आ? हाँ जी, भारतीय संसद दीयां 2 बैठकां दे विच वध तों वध किन्नी वित्त हो सकती आ? 6 महीने की हो सकती आ। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन असीं करते हैं जी। भारत का सब तो छोटी उम्र वाला राष्ट्रपति किहड़ा सी? हाँ जी, भारत के सब तो छोटी उम्र वाले राष्ट्रपति सी नीलम संजीवा रेड्डी। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। जदों नीलम संजीवा रेड्डी जुलाई 1977 विच भारत के राष्ट्रपति बने तो 64 साल की उम्र में भारत के पहले सब तो छोटी उम्र के राष्ट्रपति बने से, ये तुसी याद रखना। नैक्सट क्वेश्चन, हाँ जी, मैं नोट भी कर दिता इंपोर्टेंट फैक्ट। नैक्सट क्वेश्चन है जी, भारत का पहला मुख्य जज कौन सी? हाँ जी, भारत के पहले मुख्य जज की गल हो रही है। भारत के पहले मुख्य जज सी हरी लाल जे कानिया। ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर। ये तुसी याद की गल की सी हरी लाल जे कानिया। जेकर तुहानूं क्वेश्चन आ जे भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन सन, तो राइट आंसर होगा पंडित जवाहर लाल नहरू। भारत के पहले सिक्ख्या मंत्री कौन सन? मौलाना अबुल कलाम यादव। वित्त मंत्री सन आर के सनमुख सैनी। रक्षा मंत्री सी बलदेव सिंह। रेलवे मंत्री सी जॉन मिथाई। योजना मंत्री सी गुलजारी लाल नंदा। ये तुसी याद रखना। नैक्सट क्वेश्चन, इन्हां विचों सर्वोच्च अदालत की केड़ी पहली इस्त्री जज सी? हाँ जी, सर्वोच्च अदालत की पहली केड़ी इस्त्री जज सी? फातिमा बीबी। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। कौन सी? फातिमा बीजी। ये तुसी याद रखना, सर्वोच्च अदालत की पहली मुख्य जज सी। ठीक है, हाँ जी, इस तो इलावा तुहानूं क्वेश्चन ये भी आ सकता वा कि भारतीय संविधान विच पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी सी? सॉरी, मैं संविधान बोल दिता। भारत दे विच पहली महिला राष्ट्रपति कौन सी?
ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋਗੇ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਪਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਵੀ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੌਣ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੀ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸਨ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਸਨ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਦਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੀ ਸ਼੍ਰੀਮਤੀ ਪ੍ਰਤਿਭਾ ਪਾਟਿਲ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉਪਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉਪਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੋਰੀ ਇੱਥੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਸਟੇਕ ਆ ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਲ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਹੈ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਭਾਰਤ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੌਣ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਪਟੇਲ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੌਣ ਹੈ ਐਟ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆ ਜੋ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ 15ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਭਾਰਤ ਦਾ ਤੀਸਰਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੁਸੈਨ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੋਗੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਭਾਰਤ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜਿਸ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਦੌਰਾਨ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਸਮੇਂ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਕਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਦੇ ਸਮੇਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਦਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨਹੀਂ ਸਨ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਤਾਂ ਪੀ ਵੀ ਨਰਸਿਮਾ ਰਾਵ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਭਾਰਤ ਦਾ ਚੌਥਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਚੌਥੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸੀ ਵੀ ਵੀ ਗਿਰੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਿਨਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਨਾਂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਨੀਲਵ ਸੰਜੀਵਾ ਰੈਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਜੱਜ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਭਾਰਤ ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਵੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਜੱਜ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਭਾਰਤ ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਵੀ ਰਿਹਾ ਐਮ ਹਦਾਇਤ ਉੱਲਾ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਭਾਰਤ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕਦੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ 1927 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਕਦੋਂ ਬਣੀ 1931 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੀ ਤੇ ਬਣਨ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕਦੋਂ ਹੋਈ 1911 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸਥਾਈ ਸਭਾਪਤੀ ਕੌਣ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਸਥਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਸਥਾਈ ਠੀਕ ਹੈ ਸਥਾਈ ਸਭਾਪਤੀ ਚੁਣੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ਡਾਕਟਰ ਰਜਿੰਦਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸਥਾਈ ਆ ਜੇ ਅਸਥਾਈ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸੀਗੇ ਡਾਕਟਰ ਸਚਿਦਾਨੰਦ ਸਿਨਹਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਉਦਘਾਟਨੀ ਸੰਮੇਲਨ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਕਿਸਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਉਦਘਾਟਨੀ ਸੰਮੇਲਨ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਡਾਕਟਰ ਸਚਿਦਾਨੰਦ ਸਿਨਹਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੈਠਕ ਜੋ ਕਿ 9 ਦਸੰਬਰ 1946 ਨੂੰ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਅਸਥਾਈ ਮੈਂਬਰ ਸਨ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਨ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਡੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਪੈਲਿੰਗ ਮਿਸਟੇਕ ਆ ਸਪੈਲਿੰਗ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਪਰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਸਪੈਲਿੰਗ ਅਸਲੀ ਆ ਵਾ ਡਾਕਟਰ ਸਚਿਦਾਨੰਦ ਸਿਨਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋਰੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਪੈਲਿੰਗ ਮਿਸਟੇਕ ਆ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸਥਾਪ ਹਾਂਜੀ ਸੋਰੀ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੀ ਸਥਾਪਤੀ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਸੀ ਦਸੰਬਰ 1946 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕਰਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਤਾਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕਰਦਾ ਤੇ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਵੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਹੀ ਕਰਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਅਟਾਰਨੀ ਜਨਰਲ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ
कौन करता है? भारत दे अटारनी जनरल की नियुक्ति भारत का मुख जज करता है। ऑप्शन नंबर ए इज अ राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, चोन आयोग के सब तो वड्डे अधिकारी चोन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता? हाँ जी, चोन आयोग के सब तो वड्डे अधिकारी चोन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करता। ऑप्शन नंबर सी इज अ राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन असी करते हैं जी, राजपाल नू उस दे औंदे दी सौं कौन चुकाउंदा है? हाँ जी, राजपाल नू उस दे औंदे दी सौं चुकाउंदा वा राज दी उच्च अदालत दा मुख जज। राजपाल नू उस दे औंदे दी सौं राज दी उच्च अदालत दा मुख जज चुकाउंदा। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, राजपाल दे कार्यकाल दा समा। हाँ जी, राजपाल दे कार्यकाल दा जिहड़ा समा वा ओह 5 साल दा हुंदा। भारत दे प्रधानमंत्री दा समा वी 5 साल का ही होंगे। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य जज समेत किन्ने जज हैं? हाँ जी, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य जज समेत किन्ने जज होंगे? 31 जज होंगे। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, भारत में राजपाल बनने लिए घट तो घट उम्र कितनी होनी चाहिए? 35 साल। भारत के राजपाल बनने के लिए घट्टो घट उम्र 35 साल होनी चाहिए है। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन असी करते हैं जी, भारत का उपराष्ट्रपति बनने लिए घट्टो घट किन्नी उम्र होनी चाहिए है? हाँ जी, भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए भी घट्टो घट 35 साल उम्र होनी चाहिए है। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, राज्यसभा का मैंबर बनने लिए घट तो घट कितनी उम्र होनी चाहिए है? हाँ जी, राज्यसभा का मैंबर बनने के लिए घट तो घट उम्र 30 साल की होनी चाहिए है। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, राज्यसभा का हरेक मैंबर किन्ने साल लिए अपनी पदवी पर कायम रहा है? हाँ जी, राज्यसभा का हरेक मैंबर 6 साल के लिए अपनी पदवी पर कायम रहा वा। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, राष्ट्रपति की थान खाली होने किन्ने समय में भरनी होंगी है? हाँ जी, जेकर राष्ट्रपति की थान खाली हो जाए तो यह थान 6 महीने के भरनी होंगी है। ऑप्शन नंबर बी इज अ राइट आंसर। ये तुसी याद रखना। तो मैं अलग तो राष्ट्रपति के कामों पर भी वीडियो बनाई हुई है, राष्ट्रपति के की काम आ, ठीक है? अलग तो जिनी भी राष्ट्रपति के बारे जो भी काम होंगे या जो भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के, उमें अलग तो पूरी डिटेल के वीडियो बनाई हुई है, तुसी वो भी जरूर देखना, सर्च कर लेना इंडियन प्रेजीडेंट बाय मैथ विद सुमनप्रीत कौर, ठीक है? तो उस वीडियो थोड़े अगे आ जाएगी, भारत का राष्ट्रपति भर लेना नहीं तो, ठीक है जी? ते तुसी वो वीडियो जरूर देखना क्योंकि वो तुहाडे लई बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाली आ, ते बहुत तुहानू चंगी तरह समझ आएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा डिटेल दे विच आ। हाँ जी, सर्वोच्च अदालत दे मुख जज की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च अदालत दे मुख जज की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, जेकर राष्ट्रपति अपने पद तो त्याग पत्र देना चाहे तो त्याग पत्र किसनू संबोधन करेगा? हाँ जी, जेकर राष्ट्रपति अपने आंदे तो त्याग पत्र देना चाहता तो वह त्याग पत्र अपना। ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। इस तो इलावा तुहानू क्वेश्चन आ सकता कि भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसनू दिंदा है? उपराष्ट्रपति नू दिंदा है। तो उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसनू दिंदा है? राष्ट्रपति नू दिंदा है। भारत के किहड़े राष्ट्रपति की मौत अपने पद ते रहिंदे होए सी कि कार्यकाल समाप्त होने तो पहला हुई सी? डॉक्टर जाकिर हुसैन दी। राष्ट्रपति खाली पद नू किन्ने समय दे विच भर सकदा? 6 महीनियां दे अंदर। लोकसभा नू भंग करन दा अधिकार किस कोल हुंदा? भारत दे राष्ट्रपति कोल। ते राज्यसभा नू कौन भंग कर सकदा? कोई भी नहीं भंग कर सकदा, ये तुसी याद रखना, ठीक है? राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन कर सकदा वा? किसी भी सदन द्वारा की जा सकती है। किन्ने सदन होंगे? 3 अंग होंगे सदन के, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा। तो किसी भी सदन द्वारा वा जी भारत के राष्ट्रपति की हाँ जी राष्ट्रपति शासन की घोषणा जी कर सकता कोई भी सदन, यानी कि लोकसभा भी कर सकती है, राज्यसभा भी कर सकती है, ठीक है? तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा पाटिल से, तुसी याद रखना। तो इस तो इलावा तुहानू इस तो इलावा तुहानू क्वेश्चन आ सकता, राष्ट्रपति केड़ी सूची के विषय से अध्यादेश जारी कर सकता है?
संघ अते संवर्ती सूची ते तुसी याद रखना। ठीक है, नैक्सट क्वेश्चन असी करते हैं जी, राजसभा दे किन्ने मैंबरां दी चोण राज विधानसभावां द्वारा की जाती है? हाँ जी, राजसभा दे किन्ने मैंबरां दी चोण राज विधानसभावां द्वारा की जाती है? 238 ते। हाँ जी, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल दे विच शॉर्ट पार्ट बनाए हुए हो, तुसी वो भी देख सकते हो। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन असी करते हैं जी, धन संबंधी बिल पेश किए जाते हैं। हाँ जी, धन संबंधी बिल पेश किए जाते हैं, कितने पेश किए जाते हैं? लोग सभा दे विच। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। तुहानू क्वेश्चन ये आ सकता कि किसी भी धन बिल नूं किहड़े सदन दे विच पेश किया जा सकता? लोग सभा दे सदन दे विच, ये तुसी याद रखना। इस तो इलावा तुहानू क्वेश्चन आ सकता, कोई बिल धन बिल है जा नहीं, इसका फैसला कौन करता है? तो इसका फैसला करता है लोग सभा का स्पीकर। ठीक है, ये तुसी याद रखना, बिल दे नाल रिलेटिड क्वेश्चन आ। ते लोग सभा दे स्पीकर नूं सौं कौन चुकाउंदा वा? कोई भी नहीं चुकाउंदा। ठीक है, ये तुसी याद रखना। नैक्सट क्वेश्चन, राजसभा की प्रधानगी कौन करता है? हाँ जी, राजसभा की प्रधानगी उपराष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, राजसभा के कुल मैंबर होंदे हन? हाँ जी, राजसभा के कुल मैंबर किन्ने होंदे आ? 238 मैंबर तो वह होंगे आ जिहड़े चोण राज विधानसभावां द्वारा जारी किए जाते हैं, तो 12 नामजद किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, संविधान भारतीय संविधान अनुसार किसी राज की विधानसभा के वो तो किन्ने मैंबर हो सकते हैं? हाँ जी, भारतीय संविधान के अनुसार किसी राज की विधानसभा के वो तो 500 मैंबर हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। नैक्सट क्वेश्चन, भारत का संविधान किन्ने भागों में वंडिया होया है? हाँ जी, भारत का संविधान 22 भागों के वंडिया होया है। ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर। ये तो सी जो संविधान बन के तैयार होया तो संविधान के किन्ने भाग से? 22 भाग से। हुण एट प्रेजेंट किन्ने भाग आ? 25 भाग आ, तुसी याद रखना। ठीक है, जेकर तुहानू ऑप्शन इदा आउंदी आ मत तुसी 22 लगाओगे। देखो इहदा की मतलब आ, जिहड़े भाग ऐड होए सीगे तीन जदों आर्टिकल्स दे विच, जदों मैं कह सकते हैं असी ऐड होए सी, तां उहनां नूं नाम की दित्ता गया सीगा? ए बी सी डी का नाम दिता गया। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कन्फ्यूजन होंगी आ कि जो संविधान बन के तैयार होया सी जिहड़े नवे ऐड किए गए आ, तो उन्होंने पता क्यों नहीं लगता कितने की ऐड किया गया वा? हाँ जी, तो ए बी बन के तैयार हुए थे। ठीक है, धारा ए धारा बी जिमें कह सकते हैं 356 ए इदा। तुसीं बहुत डिटेल दे विच मैं वीडियो बनाई हुई है, जिहड़े स्टूडेंट चैनल दे नाल पहलां तों ही जुड़े हुए उन्हां तों पता होवेगा, ते जिहड़े पहली बार विजिट कर रहे आ ओह कोई होर वीडियो नूं तुसीं देख सकदे हो। कोई भी भारतीय संविधान नाल रिलेटिड वीडियो बहुत ज़्यादा डिटेल दे विच बनियां हुई ने। हाँ जी, इस दे नाल ही साडी अज दी इह वीडियो खत्म हुंदी है, ते कल असीं इस वीडियो दा पार्ट 2 करांगे स्टार्ट। ठीक है, अज दी इह वीडियो तुहानूं किस तरह की लगी कृपा करके कमेंट बॉक्स दे विच जरूर दस देना। जेकर वीडियो चंगी लगी होवे तां प्लीज़ वीडियो नूं लाइक अते शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद जी, थैंक्स फॉर वॉचिंग।